Please subscribe to our channel, and for latest updates, don't forget to press the bell button. To the Filmfare Cover Launch in association with MyEver. Filmfare is the country's leading entertainment magazine, a part of Worldwide Media, a Times Group company. Other titles such as Femina, Hello, Grazia, Good Homes, Lonely Planet, and Home and Design Trends are also part of this category. Filmfare, India's most definitive publication on Indian cinema, is the country's oldest and most respected film magazine. For over six decades, Filmfare has documented the charisma of stars, movie trends, and continues to capture some of Bollywood's most memorable moments. It has been able to present the viewpoints of the stars to the readers like none other. Filmfare gives you a ringside view of exclusive parties and brings you candid photographs of top idols. It profiles new releases and newcomers along with high-end fashion, beauty secrets, and travel itineraries of the beautiful people. Lush photo features, artwork, interviews, popular tweets, Instagram posts, you name it, and the magazine is up to date. Of course, along with a dash of the good old gossip, which is fun and harms none. Ladies and gentlemen, please join me as I welcome the dais. You can just clap whoever's sitting here or standing, you can just put your hands together, make some noise. Please go ahead. Thank you. A very good evening, Mr. Pillai. A very good evening. Himanshi, you sit here. यहाँ पे आइए। ओफो। कम। मैं यहाँ पे आ जाऊँगा। ये आगे चेयर आगे एक और आगे। थैंक यू। थैंक यू। कम। We'd like to request Mr. Pillai and Karthik to begin the evening by addressing everyone who's here today. A very good evening to all of you. Thank you guys for coming and having the patience. Filmfare has always believed in a celebration of quality and excellence, but I must tell you a personal anecdote I've had with this boy. So I think he came to the Filmfare office a few years ago with hundreds of conspiracy theories in his head, but what I was really charmed by was his lack of affectations. He was not trying to be somebody else. He was not trying to be like a star. He was not trying to be like a wannabe. He was just being himself. And his 100 crore film had just been released. So we bullied him into doing that 7-minute monologue of his, which he very sportingly did. And it's been lovely because even I remember at one film fair, I think it was this year, I'm not sure. He was really keen to attend, but his director said either you or your co-star can attend. So he was very kind to send his co-star to Filmfare. So for, I owe you a big one for that. And also I find him very unaffected, and I hope he continues to remain the sweet boy that he is, and he's signed some really top-line projects. So I hope, I wish him continued success, and I hope he gets knockout successes one after the other. So thank you very much, Karthik. Thank you so much, Jitesh. Thank you. I mean, it's a lovely, lovely introduction, and I'm so glad ki, you know, this is my first Filmfare cover. And I'm really excited, really happy, and I'm thankful to the whole team, entire team of Filmfare.
एंड आज मतलब भगवान भी बहुत खुशी के आंसू आ रहे थे, बारिश होने लगी अभी अचानक से, एंड आई एम थैंकफुल कि आप लोग सब लोग यू कुड मेक इट, सो थैंक यू गाइस फॉर दिस. एंड या आई मीन इट्स बीन अ, मतलब मुझे याद है कि मैं आपको इतने मैसेज करता रहता था शुरू से, एंड कि सर फिल्म फेयर का एक शूट कर लेते हैं कुछ, एक प्लीज़ मेरा कुछ एक आर्टिकल आ जाए फिल्म फेयर में. एंड इट्स बिन लाइक 7 years, इट्स बिन क्वाइट अ फ्यू ईयर्स सिंस यू नो आई हैव नोन जितेश सर, एंड ही इज़ ऑलवेज बिन अ मैन हु इज़ ऑलवेज बिन सपोर्टिव, एंड टिल डेट आई मीन शुरुआत से लेकर अभी तक फिल्म फेयर ऑफिस पे भी जब भी मैं मिलने आया हूँ मेरी बहुत खिंचाई करते थे, तो आई मीन पूरी टीम के साथ बैठ के हम लोग चिल करते थे, एंड इट यूज़ टू बी अ यू नो कभी भी ऐसा फील नहीं होता था कि कोई फिल्म फेयर के ऑफिस में आए, मतलब बचपन से आप सुनते आए फिल्म फेयर. सो यू नो व्हेन यू मीट देम यू रियलाइज कि दे आर वन ऑफ अस, एंड इट फील्स सो नाइस, इट फील्स लाइक अ फैमिली, इट फील्स टू बी होम विथ फिल्म फेयर. I mean, I'm really, really happy with the kind of support that you have given me, and the kind of you've always been there, and I'm really glad. And जिस तरीके से ये सब अभी हम लोगों ने जो cover shoot भी किया है, I'm really excited कि वो सामने आए सबके and सब लोग देखें, आप हम लोग देखें, हिमांशी आप देखें, and तो and and yeah, I mean it's just an honor to be on the cover of Filmfare, and it's my debut, it's my first Filmfare cover, so I'm really excited. So with this, I think the moment is here, and I think we should just unveil the magazine cover. Sure. And let's take a look. May I please request you to hand it over to them. Let's get the unveiling of the magazine cover now. So iske video mein bahut dekha hu sabke, matlab aaj बहुत खुशी हो रही है कि खुद उस वीडियो में होऊंगा. कैसे बोल दूं, छोड़ा and presenting to you, finally unveiling the Filmfare magazine cover with Karthik Aaryan. May I request Karthik to please sign the cover? Can sign your
Members of the media, in the next few seconds, we shall be opening the floor for Q&A. We have mics that we can send it to you. So before I throw the floor open to all of you guys, I need to ask Karthik a few questions, very, very personal questions, which I hope he answers. Sir, aap akele mein pooch lo. Personal. This Filmfare photo shoot that you did, yeah. Your parents came along for the photo shoot. Yes. Was it like a surreal experience for you? 100% it was. Matlab, hamesha ek ड्रीम आप लेके चलते हैं कि क्या क्या चीज़ें आपको करनी हैं और चेक एक बकेट लिस्ट होती है जिसमें ऑफ कोर्स मेरी बकेट लिस्ट में फिल्म फेयर के कवर पे आना एक बहुत बड़ा पॉइंट था जो मुझे चेक करना था एंड करना था तो वो मेरी मम्मी को पता था मेरा सपना था कि आई रियली वॉन्टेड टू बी ऑन द कवर ऑफ फिल्म फेयर एंड टू बी शूटिंग फॉर द कवर And my parents being there was really surreal. I mean, I was, there are things which are happening in my life which are really, you know, it's like a full circle. So, and this is one of them, this is one of the best moment that I had while shooting for a, you know, for something as big as Filmfare. And my parents being there was like something else. I can't explain how I felt over there. And they were also just, you know, having fun over there. My mom and dad both were there. Aisa lag raha tha wo wapas honeymoon pe aaye hain. Lekin main, but I was really happy to be accompanied by them. What is your first memory of the Filmfare Awards that you've seen on TV? TV pe maine maine Salman sir and Shahrukh sir ke videos dekhe the jab wo Filmfare mein award show mein. साथ में थे दे वर गेटिंग अवॉर्डेड एंड यू वर ऑल्सो आई थिंक यू हैव बीन पार्ट ऑफ ऑल दोस वीडियोज वे यू हैव बीन यू वर लाइक यू वर 5 years ओल्ड सो या मे बी आई थिंक यू वर वॉचिंग इट ऑन टी वी एज वेल नो आई मीन आई हैव सीन शाहरुख सर सलमान सर आमिर सर इनफैक्ट इन फिल्म फेयर अवार्ड्स एंड ऑफकोर्स फिल्म फेयर इज एन अवार्ड शो इज वन ऑफ इट्स काइंड जिसका मतलब आप सोचते हो कि ये एक अवार्ड है ये एक ब्रांड है जिसका हिस्सा आपको होना ये तुम सबको बोलते हो नहीं कहाँ बोलता हो सर कहाँ बोलता हो फिल्मफेयर में हमेशा से ये रहा है कि वो एक फिल्मफेयर का कवर एंड फिल्मफेयर का यू नो द ब्लैक लेडी वो कहीं और होता नहीं है वो सिर्फ फिल्मफेयर में ही होता है एंड इट्स द कवेटेड लेडी जो सबको सबको जीतने का की इच्छा होती है So it's something which is very prestigious, and that comes with the brand Filmfare, with the name Filmfare, and yeah, so वो एक हमेशा से रहा है. Okay, now you guys can. ये personal question था. Thank you, sir. please identify the media that you belong to, and you can ask your question. Let's identify. Okay. आई थिंक आज सब विजुअल्स है अरे सर जी डेब्यू है जी हाँ करेक्ट करेक्ट मैं बता रहा हूँ ना मैं मेरे मतलब जब आपके साथ ऐसा होगा कि फिल्म फेयर के कवर पे आप आओ तो मतलब अपना फोन नंबर भी याद नहीं होगा उस दिन आप मतलब कुछ याद नहीं होगा मेरे पेट में आटा गूंद रहा है मतलब ऐसी फीलिंग आ रही है कुछ समझ नहीं आ रहा है कि कितना अच्छा लग रहा है एंड अगेन जैसे जिस तरीके से आप हमेशा यू नो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आने का सपना लेते हैं उसमें से बहुत बड़ी बड़ी कुछ चीज़ें होती हैं जो आपके दिमाग में होती है उसमें से एक चीज़ होती है फिल्मफेयर के कवर में आना और वो चीज़ आज मेरे साथ हो रही है तो मैं खुद अपने आप को खुशी के मारे संभाल नहीं पा रहा हूँ एंड बहुत अच्छा लग रहा है बहुत मज़ा आ रहा है मतलब उस पर साइन करके फिल्मफेयर कवर पे जो फीलिंग है वो एक अनरियल फीलिंग है एंड अभी नया ड्रीम सोचना पड़ेगा घर जाके कि अभी इसके आगे और क्या करना है कार्तिक नाउ दैट यू आर ऑन फिल्मफेयर कवर डू यू आल्सो होप टू विन एन अवार्ड इन द अपकमिंग अवार्ड सीजन फॉर फिल्मफेयर हम
मतलब होप तो मतलब मैं कर ही रहा हूँ, मैं काफ़ी होप कर रहा हूँ कि फिल्म फेयर अवार्ड भी मिले एंड एंड अभी मेरी फिल्म्स रिलीज भी होंगी इस साल, तो लेट्स सी, होपफुल हूँ एंड एंड आई थिंक जिस तरीके से कवर भी अगर अभी हुआ है तो आई एम श्योर अगर काम अच्छा करूँगा तो फिल्म फेयर अवार्ड भी मुझे मिलेगा एंड आई रियली होप कि एक दिन वो भी आ जाए. आज जी today is a very happy, wonderfully supportive. Yeah. Because we're very good people, na. Very good, and I mean, बहुत pure लोग हैं. Karthik, can you tell us something about your next film, जिसके बारे में सब excited? बस अभी आज एक Instagram में photo डाली है चिंटू त्यागी की and जो character है पति पत्नी और वो का and तीन चार दिन में बस trailer आने वाला है. पति पत्नी और वो का, विच इज़ माय नेक्स्ट फिल्म एंड बस उसी का इंतज़ार है. ऑफ कोर्स उसका प्रमोशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है कुछ दिन पहले, अभी तीन दिन पहले मेरी मूंछ भी काट ली थी प्रमोशन के चलते, तो जैसा मैं इसमें दिख रहा हूँ वैसे ही अभी असल में दिख रहा हूँ एंड आई एम रियली एक्साइटेड अबाउट द रिलीज ऑफ द फिल्म एंड आई मीन आई कांट वेट फॉर यू गाइज टू सी द ट्रेलर एटलीस्ट एंड पोस्टर ऑलरेडी एक आ चुका है, अभी और भी चीज़ें आने वाली है, तो जस्ट मतलब तीन चार दिन में वो आएगा और फिर उसके बारे में ज़्यादा मैं बोल पाऊँगा. ऑल्सो इम्तियाज़ अली की जो फिल्म है सारा अली खान के साथ, उसके बारे में कुछ बताएंगे? हैज़ द टाइटल बीन फाइनलाइज्ड फाइनली लव आजकल टू? वो इम्तियाज़ सर ही उसका जवाब दे पाएंगे. आई मीन बट मैं इतना बोल पाऊँगा कि इट्स वन ऑफ माई अगेन आई गॉट अ चांस टू वर्क विद माई फेवरेट फिल्म मेकर एंड उनके साथ काम करके एक एक्सपीरियंस जो मैंने गैदर किया है और इतनी सारी चीज़ें सीखी है, इट्स बीन अ लाइफ चेंजिंग एंड अ लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर मी, जिसमें मतलब मेरे थॉट प्रोसेस में भी इतनी सारी चीज़ें बदली हैं जो मैं वो इंटरनली मेरे अंदर बदला है, मुझे समझ भी नहीं आया कि क्या हुआ एंड इट्स द मैजिक ऑफ इम्तियाज़ सर एंड अगेन आई एम एक्साइटेड अबाउट दैट फिल्म एज वेल. हाय कार्तिक रवि फ्रॉम. हाय सर, कैसे हैं आप? फाइन फाइन, हाउ आर यू? सर आप दिखते हैं इतने लंबे हो आप. थोड़ा सा फैल जाता हूँ. हाँ सर. कार्तिक, बहुत सालों के संघर्ष के बाद, स्ट्रगल के बाद जी सर आखिरकार आपके अच्छे दिन आ गए, भले किसी के आए ना आए हो. बहुत अच्छी अच्छी फिल्में कर रहे हैं, बहुत बड़ी बड़ी फिल्में कर रहे हैं आप, और अभी हाल ही में आपने भूल भुलैया 2 भी साइन किया और सोशल मीडिया पर सब जगह ये चर्चा हो रही है कि अक्षय कुमार को रिप्लेस कर दिया है, अक्षय कुमार और आपका नाम बहुत लिया जा रहा है, क्या कुछ इस फिल्म के बारे में बताना चाहेंगे और क्या कुछ भूल भुलैया 2 के बारे में बताना चाहेंगे? सर अगेन भूल भुलैया मेरे को बहुत पसंद एक फिल्म है जो लोगों को भी बहुत पसंद है, ऑडियंस ने बहुत तारीफ की थी, इट्स वन ऑफ द मोस्ट लव्ड यू नो साइकोलॉजिकल थ्रिलर हॉरर कॉमेडी, उस स्पेस में एक वन ऑफ इट्स काइंड थी जिसका सीक्वल बन रहा है. अक्षय सर का मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मतलब ये सबको भी पता है, आप सबको पता है, मैं हमेशा से ये कहता आया हूँ कि मैं उनका उनकी फिल्मों का, उनकी एक्टिंग का हमेशा से मतलब मैं दीवाना रहा हूँ. तो उनको तो मतलब वो हमारी कंट्री के सबसे बड़े सुपरस्टार हैं. ये हंसी की बात होगी कि कोई भी उनको रिप्लेस कर दे वैसी वाली बात आ जाए,